अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब। उम्मीद है आप सब खैर खैरियत से होंगे। तो दोस्तों, आज हम सिग्मा मोटर स्पोर्ट्स में आए हुए हैं एक नई वीडियो लेके। आज जिस बाइक का रिव्यू करने जा रहे हैं होंडा CRF का रेप्लिका है। ये ट्रेल बाइक कैटेगरी है। तो चलते हैं रिव्यू की तरफ। तो दोस्तों, इंट्रो आपने देखा। तो इसके इंजन साइज़ की बात कर ली जाए तो 200 cc सिंगल सिलेंडर ऑयल कूल्ड इसका इंजन है। और गियर ट्रांसमिशन की बात की जाए तो इसमें 5 गियर्स आते हैं। इसमें सेल्फ स्टार्ट की ऑप्शन मौजूद है, किक स्टार्ट की ऑप्शन मौजूद नहीं है इस बाइक में। जी तो दोस्तों, हेडलाइट की बात की जाए तो हेडलाइट बहुत ही खूबसूरत। सबसे पहले तो हेडलाइट के अंदर रेली लिखा हुआ है, आप गौर से देखें तो दो साइड पे लाइट्स दी हुई हैं। एक साइड में हेडलाइट बल्ब है और दूसरी साइड पे डिपर की ऑप्शन मौजूद है और साइड पे इंडिकेटर्स हैं। लाइट ओवरऑल बहुत ही अच्छी लग रही है। तो दोस्तों, फ्रंट मड गार्ड की बात की जाए तो मड गार्ड प्लास्टिक का यूज़ हुआ है। और फ्रंट टायर की बात की जाए तो 1990 का टायर यूज़ हुआ है। 19 इंचज़ का रिम है, स्पोक्स रिम है। बाकी डिस्क ब्रेक दी हुई है फ्रंट पे। सस्पेंशन की बात की जाए तो इन्वर्टेड टेलीस्कोपिक सस्पेंशन यूज़ हुई है, अच्छी सस्पेंशन है। दोस्तों, मीटर क्लस्टर की बात कर लेते हैं तो डिजिटल मीटर दिया हुआ है, आपको फ्यूल इंडिकेशन भी दी हुई है, साथ गियर इंडिकेशन है। RPM मीटर भी उसी में ही है, सारा डिजिटल दिया हुआ। बाकी साथ आपको किलोमीटर सेट है, सेट भी है, आप टाइम भी है, इसमें सारा कुछ दिया हुआ है, फुल ऑप्शन मीटर है। और ग्रिप्स की बात की जाए तो राइट साइड पे ऊपर किल स्विच दिया हुआ है, साथ हेडलाइट ऑन ऑफ और सेल्फ स्टार्ट का बटन दिया हुआ है। लेफ़्ट साइड की बात की जाए तो हाई लो ऑप्शन लाइट की, नीचे हॉर्न का बटन दिया हुआ है, इंडिकेटर्स हैं, चौक दी हुई है। उसके अलावा डिपर का ऑप्शन भी मौजूद है। फ्यूल टैंक की बात की जाए तो फ्यूल टैंक में 10 लीटर पेट्रोल आ सकता है आसानी से। और साथ आप सीटिंग कैपेसिटी देख सकते हैं, 2 बंदे बैठ सकते हैं इजीली। और पीछे कैरियर भी दिया हुआ है, कोई सामान वगैरह बांधना हो या रखना हो तो उसके लिए अच्छा है। बाकी बैक सस्पेंशन की बात की जाए तो बैक पे सिंगल शॉक यूज़ हुआ है। मडगार्ड की बात की जाए तो बैक मडगार्ड प्लास्टिक का यूज़ हुआ है। साथ आप बैक लाइट नीचे देख सकते हैं, कैरियर के नीचे इंडिकेटर्स दिए हुए हैं, रिफ्लेक्टर दिया हुआ है, नीचे नंबर प्लेट की ग्रिल दी है सारी। और ये आप सलेंसर भी देख सकते हैं। बैक टायर के साइज़ की बात की जाए तो 110/90 का टायर यूज़ हुआ है बैक पे। 16 इंचज़ स्पोक्स रिम और ग्रिप आप देख सकते हैं, टायर की ग्रिप बहुत अच्छी है। बाकी पीछे डिस्क ब्रेक दी हुई है, ग्राउंड क्लियरेंस आप लोग देख सकते हैं आपके सामने। तो बाकी आ जाएं, इसका साउंड टेस्ट करवाते हैं आपको। तो दोस्तों, ये बाइक का रिव्यू आपने देखा है। ये बाइक सिग्मा मोटर स्पोर्ट्स पे अवेलेबल है। आप इनके फेसबुक पेज पे भी जाके देख सकते हैं, ये वहाँ भी अपडेट्स देते रहते हैं। बाकी ये थी आज की वीडियो। उम्मीद है आप लोगों को पसंद आई होगी। इंशाल्लाह आप लोगों से अगली वीडियो में मुलाकात होगी। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए, मुझे दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।